तो ये देखें माशाल्लाह, गाड़ी चेक करें कितनी बड़ी है। ये ताहर एक्सप्रेस है। क्या रेट हो गया? 324। 500 का कर दें, अभी 500 का डलवा लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स कैसे हैं? तो उम्मीद करता हूँ आप होंगे खैरियत से। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक ठाक हैं। तो आज ये हमारा दूसरा ब्लॉग है इंस्टा 360S Pro 2 के साथ। और पहले वाला ब्लॉग हमने बनाया था उसमें बोया का माइक लगाया था। जो अभी इस वीडियो में एक हमने माइक चेंज किया है, तो इसकी क्वालिटी टेस्ट करने वाले हैं, ऑडियो क्वालिटी और नॉइस वगैरह इसमें कितनी आती है। तो इस वजह से मैंने सोचा आज दूसरा व्लॉग भी शूट कर लें। तो इंशाल्लाह देखते हैं कौन सा माइक बेस्ट रहने वाला है। तो जो भी माइक बेस्ट होगा तो उसके साथ हमने आगे एडवेंचर व्लॉगिंग करनी है, सारी व्लॉगिंग उसी से करेंगे और आपको दिखाएंगे भी इंशाल्लाह कौन सा वो माइक है जिससे बेटर क्वालिटी आती है। थोड़ा सा हमारा इशू हेलमेट का भी रहने वाला है, जिसमें हवा का शोर बहुत ज़्यादा आता है। तो इंशाल्लाह देखेंगे, हेलमेट भी अपग्रेड करेंगे आस्ता आस्ता ही है गाइज़। सारी अल्हम्दुलिल्लाह, सारी अल्लाह पाक का शुक्र है, सब चीज़ें आस्ता आस्ता से बन जाती हैं। तो काफ़ी अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपग्रेड कर लिया मोटो व्लॉगिंग का सामान। सिर्फ हमारे पास अब रह गया है हेलमेट। अच्छा, एक हेलमेट भी कर लेंगे बाय इंशाल्लाह। वो कौन सा हेलमेट होगा वो भी आपके लिए सरप्राइज़ है, जब बाय करेंगे तो फिर आपको बताएंगे इंशाल्लाह। अभी फ्यूल डलवा लेते हैं। तो इधर से क्या रेट हो गया? 324। 500 का कर दें, अभी 500 का डलवा लेते हैं। देखते हैं कितना आता है। डेढ़ लीटर आ गया। क्या हाल है, ठीक हो? किधर गया 500 वाला नोट? अभी हमने पेट्रोल भी डलवा लिया, तो निकलते हैं इंशाल्लाह। तो 500 का तकरीबन हमें मिला 1.5 लीटर, क्योंकि 324 रुपये लीटर है। तो अभी निकलते हैं सिटी की तरफ। अरे भाई साहब क्या कर रहे हो? नीचे देने लगा था यार, क्या करिए, हम भी ऐसे ही चलाते हैं जब गाड़ी चलाते हैं। चलें जी, टर्न कर लें बाइक। ठीक है गाइस, ये शादी हाल है, अभी फुल शादियों का सीज़न भी चल रहा है गाइस। तो अब एटीएम पे जाना है, क्योंकि बैंक बैलेंस जेब वाला बहुत कम हो गया है। अभी थोड़ा सा निकालते हैं जो बचा हुआ है। अब समझ लें कि सब कुछ ख़रीदो फरोख्त करके ना, जेब में सिर्फ वो बचा, क्या कहते हैं इसको, ग्रेवी। जैसे खाने में ग्रेवी लेते ना, वो चीज़ बची है अभी। ये सारा सेटअप बाय करके। तो हमारे पास अभी जो बचा है तकरीबन बाय करने वाला, एक तो माइक तो इंशाल्लाह अभी वो DJI का लेंगे, वो बाद में लेंगे। अभी इतना बजट नहीं है कि अभी बाय कर लें। अगर हो सका तो इंशाल्लाह वो भी कर लेंगे, अल्लाह पाक देगा सबको और हमें भी दे देगा। तो कोई पता नहीं, वो अल्लाह पाक दे ही दे। तो अभी फ़िलहाल हेलमेट, सबसे पहले हेलमेट का मसला ज़्यादा है। हेलमेट में नॉइस वगैरह बहुत ज़्यादा आती है। तो हेलमेट बाय करेंगे, उसके बाद माइक बाय करेंगे। अरे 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 भाई साहब, अभी ट्यूनिंग भी करवानी है बाइक की। काफ़ी देर हो गई, तकरीबन 3 मंथ तो हो चुके हैं। फरवरी में करवाई थी ट्यूनिंग बाइक की। अभी करवाते हैं, देखते हैं भाई, रश ना हुआ तो किधर से करवाएं।
ओ सॉरी सॉरी सॉरी, अभी चलो ठीक है, पहले वो चलते हैं एटीएम पे, बैलेंस ले लें, ये पॉकेट मनी, तो उसके बाद फिर चलते हैं भाई वर्कशॉप पे। तो ये देखें माशाल्लाह, गाड़ी चेक करें कितनी बड़ी है, ये ताहर एक्सप्रेस है। ठीक है जाने दे। बहुत आज रश लगा जा रहा है भाई, ये सीज़न शुरू हो चुका है गंदम का। ये तूड़ी वाली ट्रालियाँ जा रही हैं, आप देख सकते हैं। अभी आपको दिखाता हूँ, चलूँ, ये तूड़ी वाली ट्रालियाँ हैं, ये तूड़ी वाली मशीन है, ये चेक करें। आगे 385 मैसी डाला हुआ है ट्रैक्टर। तो अभी लेफ़्ट को चलते हैं, लेफ़्ट से होते हुए फिर जाएंगे हम एटीएम, क्योंकि आज हमने आखिरी वाली जो हमारे पास ग्रेवी बची थी वो लेनी है। थाना सिटी क्यों बंद है? बाहर बाइक लगी हुई है। यह सीधा सिटी हो चुके हैं इंटर हासलपुर की तरफ। ये सिटी है हमारा हासलपुर। और ये भाई साहब ना कोई इंडिकेटर है, ऐसी निकाल दिया आगे से। अभी माइक टेस्टिंग चल रही है गाइस, पता नहीं कितनी वीडियो में माइक टेस्टिंग चलेगी। इंशाल्लाह जल्दी ये भी मसला हल हो जाएगा, क्योंकि हमने एक अच्छा सेटअप बाय किया है, इसमें इतनी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। ये देखें माशाल्लाह, शादी के लिए गाड़ी तैयार हो रही है भाई, वेडिंग चल रही है, अभी सीज़न है ना शादियों का। यह भी सड़क बन गई, यहाँ से ख़राब है भाई, यहाँ से पता नहीं कब बनेगी। ये थोड़ी टूटी फूटी है भाई, ऑफ रोडिंग भी है, ऑफ रोडिंग ज़्यादा है, टूटी फूटी कम है। ये सीधा सीधा ऑफ रोडिंग है। अरे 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 अरे, गाड़ी वाले भाई साहब निकाल ले यार, निकाल ले। माशाल्लाह भाई, BR की क्या लुक है भाई। तो हमने तो CB लेना है इंशाल्लाह, जब भी अपग्रेड करेंगे सीधा CB लेंगे इंशाल्लाह, अल्लाह पाक देगा। तो आप लोग दुआ करें हमारे लिए कि अल्लाह पाक हमें CB दे जल्द से जल्द, क्योंकि हम फिर लॉन्ग टूर पे निकलें, लंबी लंबी राइड लगाएं, फिर आपके लिए अच्छे अच्छे व्लॉग बनाएंगे। तो चलें, लेट्स सी, देखते हैं भाई। ये देखें जी, ये कौन सा चौक है? जंगी चौक है शायद। तो जो भाई इधर से वीडियो देख रहे हैं हासलपुर से, वो लोग ज़रूर बताएं ये कौन सा चौक है। जंगी चौक है शायद। तो चलो गाइस, अभी हम ATM पे बैंक पहुंचने वाले हैं, तो इधर ही ब्लॉग का कर देंगे एंड। तो आई होप आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें अच्छे अच्छे, और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। आप दोस्तों के लिए अच्छे अच्छे व्लॉग लेके आएंगे इंशाल्लाह। तो इधर ही करते हैं व्लॉग का एंड। थैंक्स फॉर वाचिंग।